हाँ देखिए, ये हमारी अशोक लीलैंड गाड़ी थी BS4। इस गाड़ी में रेस नहीं ले रही थी, 15 तक की RPM जा रहा था। ठीक है, इस गाड़ी में दिक्कत थी एक्सीलेटर पैडल की। इसमें देखिए ग्राउंड नहीं आ रहा था नीली वाली तार में। ठीक है, मैंने सफ़ेद वाले से ग्राउंड दे दिया तो हमारा सेंसर काम करने लगा और इंजन भी साउंड लेने लगा और EDC की लाइट भी चली गई। ठीक है, ये फॉल्ट मिला हमें, यानी कि हमारे ACM से उसका अर्थ नहीं आ रहा ग्राउंड। ठीक है, इस तरीके से गाड़ी होती है।